ये जी माशाल्लाह सारे ब्लू बजीज हैं, इनमें ग्रे, ब्लू और स्काई ब्लू, नेवी ब्लू। इनको दाना डाला है तो ये देखे लड़ाइयाँ कर रहे हैं। माशाल्लाह से एक ही जोड़ी थी, एक ही जोड़ी से ये बढ़ बढ़ कर माशाल्लाह कितने हो गए। ये पीछे जो है ये न्यू बॉर्न बेबी है। देखे मैंने इनके बच्चों को। दो बच्चे हैं माशाल्लाह से, माशाल्लाह माशाल्लाह। दो बच्चे इसके, एक बच्चा पहले था जो मर गया है। और अब देखते हैं कि इधर क्या सिचुएशन है। इसमें बच्चा है तो भी अंडे ही है, अभी तो अंडों का प्रोसेस चल रहा है। इसके अभी दो बच्चे निकले फरवरी के अंदर सॉरी। और इसमें क्या सूट क्या है, इसमें अभी माशाल्लाह से 7 अंडे हैं और बच्चा अभी तक कोई नहीं है। क्यों लड़ते हो यार, क्यों लड़ते हो।
ये देखिए जी, ये दाना खिला रही है बच्चों को। ऐसे खिलाते हैं बच्चों को दाना। ये माशाल्लाह से ये जितने बाहर आपने देखे हैं मैंने दिखाई है, उन सब की माँ है। अब ये इसकी तकरीबन जो है छठी जनरेशन के अंडे हैं, इनमें से ये बच्चे निकले हैं। छठी जनरेशन के बाद भी ये 8 अंडे थे इसके, एक बच्चा पहले निकला है वो मर गया है। और ये अब आगे से 7 अंडे हैं, 2 बच्चे हैं और 5 अंडे आपने भी देखे हैं। और ये इसी की बेटी थी, इसके फरवरी में 6 अंडे थे और सॉरी जनवरी में 6 अंडे दिए थे इसने। इसमें से सिर्फ 2 बच्चे जो हैं वो निकले हैं, बड़े हो गए हैं, बाहर आ गए। ये जो ज़्यादा शोर जिसका पीछे सुनाई दे रहा है वो इसी का बच्चा है। और ये जो तोती है यहाँ पर जो है ये इससे दिए 7 अंडे और इनमें से भी बच्चा खुद निकला। इसने ये दूसरी दफ़ा अंडे दिए हैं, नहीं सॉरी इसने दिए हैं तीसरी दफ़ा अंडे। पहली 2 दफ़ा इसके जो है अंडों से बच्चे नहीं निकल सके थे, जो निकले थे सारे ही मर गए थे। दूसरी दफ़ा भी जो बच्चे निकले वो सारे ही मर गए थे, 6-7। पहली दफ़ा भी 6-7 थे। अब इसने आगे से 7 अंडे फिर दिए हैं। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि ये इस दफ़ा बच्चे ज़रूर निकालेगी। बाहर निकलने लगी, इसके अंडे दिखाते हैं आपको कितने हैं। ये इस वक्त 3 तोतियाँ जो है वो अंडों पर है। एक के सिर्फ बच्चे निकले हैं, इसने तो भी अंडे दिए हैं। ये जो निकली है इसके हम आपको अंडे दिखाते हैं। वाह जी वाह माशाल्लाह, 6 अंडे हैं जी इसके, 6 अंडे और को बच्चा घूम है अभी। 6 अंडे इसके बाद और अभी ये मज़ीद 2-3 अंडे और देंगे। ये इसका पेट बज रही है, देखें ये भी इसका पेट बज रही है, ये अभी अंडे और देगी, 2 या 3 अंडे और देगी। इसके तो 2 बच्चे निकल आए हैं, ये बच्चों को पालना शुरू हो गई है। ये है जी बाकी सारी पौध खाने में मगन है। आज मैंने इनको दाना इकट्ठा डाला है काफ़ी देर बाद, ताकि ये वीडियो बन सके। ये आई सबकी माँ, ये तोती है जिसके नीचे अंडे हैं 7 अभी आपने देखे। ये नीचे वो ऊपर और ये किस तरह। बिल्कुल आगे से भी ये फिर आगे आ गया कैमरे से, इसको मैं पीछे करूँ कैमरे से।
ये देखे दाना मांग रहे हैं मुझसे। ले लो भी, ले लो दाना, ले लो। सारे दाना मांग रहे हैं, ये देखे। ये लो, ये लो, ये लो, ये लो, ये लो। ये लो जी, ये लो, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। लड़ाइयाँ नहीं करनी है भई, लड़ाइयाँ नहीं करनी, अभी दे रहा हूँ। ये लो जी, ये लो, लंगर खुल गया जी। ये पेड़ है, ये जिसको दाना खिला रहा है ये इसी की माँ है, लेकिन अब इनका पेड़ लग गया है। जानवरों में माँ बाप तो ये नहीं होती। बैठ जा तू भी अंडों पे। एक खाने के लिए लड़ाई, पूरी दुनिया में सिर्फ खाने के लिए सारी लड़ाई, जद्दोजहद सारी खाने के लिए हो रही है। ग्रे, स्काई ब्लू और ब्लू। ये आई इन सब की माँ, मंगा दिया इसने, सबको जला लिया। हो गए सारे भाग गए। नानी अम्मा सबकी, बाकी सबकी माँ है, 2 की नानी अम्मा है। पार्टी भी होने लगी है।
सबका बाप है। ये इसका बेटा है। ये जोड़ी जो है ये देखो, ये अलग होगा। सात अंडे इसमें पहले दिए हुए हैं, तो ये और के चक्कर में तोते से दाना खा रही है। ये लड़ते बड़ा खतरनाक है। ये देखे ना पीछे तोते का नाक ही खा गए हैं। वो ऊपर वाली जोड़ी को देख रहे हैं, वो पीछे उसका भी लग चल रहा है। तो ये तीसरी जोड़ी को भी देख रहे हैं, उनका भी लग चल रहा है। ये माँ बेटा है, वो पीछे बेटी और बाप, और नीचे बस इनमें तरीक नहीं आती। ये जो तोती अंदर है, ये सारी ये जितने भी इधर तोते नजर आ रहे हैं सारे इसके ही बचे हैं। पहली दफ़ा इसने 4 अंडे दिए थे, उसके बाद इसने दिए थे 7, नहीं सॉरी 6 के बाद इसने दिए थे 7, फिर इसने दिए थे 8, फिर दिए इसने 8, और अब भी इसने 8 दिए, जिनमें से अभी 2 बचे हैं, जबकि एक बच्चा मर चुका है, और पीछे बाकी अंडे हैं, 5 अंडे हैं। वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा चैनल को मज़ीद वीडियोस के लिए, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अब इनको मैं और दाना डाल दूँ। अल्लाह हाफिज़।